Sir, I won't get into the complete details or all the criteria of allotment, but I would like to thank Honorable Member for having flagged off a very important issue, which it is important also for all the members and the August House to appreciate. Obviously, the urgency of the ordinance is something we can, nobody in this House can deny, particularly after the Honorable Supreme Court on 24th of September struck down the allotment of 204 coal blocks, which were given free of charge. And none of these states, today the state is talking about revenue. At that time, I don't know whether the state even recognized the fact that what revenue could have accrued to the states was being lost by giving these mines by... Let me finish. I did not interrupt Bhatru Hariji. The erstwhile allotment was going on for giving mines free of charge. The Honorable Supreme Court was seized of the matter on 24th September when they cancelled the allotment of 204 mines. At that time, the country was faced with a crisis. If one looks back to the newspaper articles, to the editorials, to the fear psychosis in the whole country, that coal production will dwindle. All these plants which were connected as end-use plants to these mines will suddenly have no coal and no production. And you could be faced with a situation that after 31st March, which is the time the Honorable Court had given for rebidding or reallotment of these operating mines, 42 of the mines which are operating or near operation, if these would not have been completed by 31st March, sir, this summer, the entire India would have suffered the agony of power cuts, power shortages, and a deep crisis in the production of steel, cement, very essential ingredients which help run the economy, the engines of growth of this country. At that point of time, it is a matter of record that within less than 1 month, sir, on 20th October, this government proactively came out with an ordinance which applied to all the problems that could emerge out of the operation of the Supreme Court order. You will appreciate, sir, that the Supreme Court order had cancelled the mines, but the mining infrastructure, the land, the machinery which is fixed to the ground, all of those things belong to the prior allottees, who are now the illegal prior allottees. And if the government had tried to reallocate these blocks without having possession of the land, without having possession of the mining infrastructure, we would basically have only given a piece of paper, a license, but they could not operate because the ownership of the land and machinery was not theirs. And that, sir, would have made thousands of people unemployed in this country. Hajaron log berozgar hote, sekdo million ton koila ka utpadan ruk jata, aur desh bhari bijli sankat, aur steel, cement vagera adi jo bahut ahem vastu hain, un sab ka utpadan kam ho jata. आप भातुहरी जी बहुत भली भांति जानते हैं कि कोल इंडिया पिछले 5 वर्षों से मात्र 1.5% कोयले का उत्पादन बढ़ाता है और 1.5% बढ़ा के जो 100 मिलियन टन पोटेंशियल इन 42 माइंस का है वो मेकअप नहीं हो सकता था. आप कितनी भी कोशिश कर लो, और मुझे सदन को बताने में बड़ा हर्ष है कि हमारी सरकार आने के बाद जून से अब तक कोल इंडिया ने रिकॉर्ड 7% प्रोडक्शन बढ़ाई है, जो इतने वर्षों में कभी नहीं हुई, और जिसकी रॉयल्टी का बेनिफिट भी आपके राज्यों को ही मिलता है. खैर, ये ऑर्डिनेंस की जरूरत तो मुझे लगता है बहुत बार इस सदन में भी चर्चा हो चुकी है. आपकी बात सही है, डिस्कस होना चाहिए, डिबेट होना चाहिए. हमने बहुत विस्तार में डिबेट किया, हमने इस सदन में कानून पास किया. दुर्भाग्य से दूसरे सदन में वो कानून पास नहीं हो पाया क्योंकि डिस्टर्बेंसेस नहीं, वो आप सब भली भांति जानते हैं, और वो लैप्स हो गया बिल. लैप्स बिल के रहते ये सरकार इन खदानों को फिर से ऑक्शन या रीअलॉट नहीं कर पाती, और उससे देश में भारी संकट आता. इसलिए हमने ऑर्डिनेंस को फिर से प्रोमुलगेट किया. सन्माननीय राष्ट्रपति जी ने उसको अनुमोदन दिया, वो प्रोमुलगेट हुआ. और आपने पूछा कि हमने क्या किया है,
ये पहली बार है इस देश में कि जो पिछली सरकार 10 वर्ष में नहीं कर पाई, जब 2004 में पिछले प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि कोयले की खदानों का ऑक्शन होना चाहिए, नीलामी होनी चाहिए, 2004 से 14 तक एक भी नीलामी संपन्न नहीं हो पाई। हमने 4 महीने में 19 महीनों की नीलामी करके दिखाया और परसों से फिर से नई नीलामी का दौर शुरू होने जा रहा है। तो मैं समझता हूँ ये सरकार की बड़ी उपलब्धि है कि देश में भारी संकट से हमने देश को बचाया है। जहाँ तक स्पेशल प्रोविजन की इन्होंने बात कही, मैं विस्तार में तो जवाब में कहूँगा, लेकिन इतना जरूर आपको आश्वासन देता हूँ सर, स्पीकर सर और आपके माध्यम से सम्मान्य सदस्यों को, कि ये कोई आर्बिट्रेली नहीं किया गया है। एंड्यूज अगर पुराने एंड्यूज कोई कंटिन्यूड रखते तो जो स्टील, सीमेंट और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर्स हैं उनके लिए इतनी ज़्यादा खदानें दी गई थी कि शायद 200-400 साल तक उनको खदानें रहती, और जो बिजली के पावर प्लांट्स हैं उनको ये खदानें शायद 10-15 साल भी नहीं चल पाती। तो जरूरी था कि एक डिफाइंड क्राइटेरिया के तहत इन माइंस का एंड यूज रीएलोकेट किया जाए। एक टेक्निकल कमिटी जो सभी मंत्रालयों को सम्मिलित करके बनाई गई, उससे एक डिफाइंड क्राइटेरिया, मैं पढ़ सकता हूँ पूरा क्राइटेरिया, मैं आपको भी दे सकता हूँ, उस क्राइटेरिया के हिसाब से इनका एंड यूज तय किया। और स्टेट के जो अधिकारी हैं उनके साथ भी निरंतर चर्चा की। अब ये अलग बात है, मैं एक एक एमपी के साथ, एक एक सरकारी अफसर से करूं, कैसे करूं, जो आपके राज्य के जो प्रमुख अधिकारी हैं जो इस विषय से संबंधित रखते हैं उनसे चर्चा की गई। अगर पिछली व्यवस्था चालू रखते तो शायद एक भी माइन में 1 रुपया बिड नहीं होता, क्योंकि इतनी ज़्यादा खदानें नॉन रेगुलेटेड सेक्टर को दी गई थी कि डिमांड सप्लाई गैप एडजस्ट नहीं होता, और बिजली के कारखाने कोयले से आपूर्ति नहीं होती, वो त्रस्त रहते। तो बहुत सोच समझ के डिफाइंड वे में ट्रांसपेरेंटली वेबसाइट पे डाल के इस पूरे प्रोसेस को किया गया। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ आगे आने वाले दिनों में और बहुत मायने ऑक्शन होने वाली हैं, जिसमें हर एक राज्य को उसमें बहुत अच्छी बड़ी कमाई होगी। आगे चल के इसमें नॉन रेगुलेटेड सेक्टर के आपके राज्य के भी और माइंस आएंगे, और आगे आने वाले दिनों में कमर्शियल माइनिंग से भी आपके स्टेट को बहुत बड़ी मात्रा में रॉयल्टी और ऑक्शन अमाउंट मिलने जा रहे हैं। धन्यवाद।